हेलो फ्रेंड्स, कॉमन कोल्ड एंड फ्लू अक्सर वायरल इन्फेक्शन के कारण होता है। इसमें सिम्टम के अकॉर्डिंग हल्का ट्रीटमेंट और प्रिकॉशंस रख के ये ठीक हो जाता है। इस दौरान रेस्ट करें, खूब पानी पिएं, वार्म लेमन जूस का इस्तेमाल कर सकते हैं। सीने में जकड़न, सर दर्द या बुखार के लिए ओवर द काउंटर मेडिसिन निसिप कोल्ड एंड फ्लू या फिर सीना रेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर नाक बंद है तो ऑट्रिविन नेजल स्प्रे या फिर स्टीम इन्हेलेशन ले सकते हैं। वायरल इन्फेक्शन के दौरान एंटीबायोटिक लेने से कोई विशेष लाभ नहीं मिलता है। अगर सिम्टम पहले से बढ़ रहे हों, सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, सीने में दर्द हो रहा हो और तेज खांसी आ रही हो, तो अपने डॉक्टर से तुरंत ही सलाह लें। थैंक यू सो मच।